नमस्कार मित्रों, मैं आपका अर्पण मदान अनंत एंटरप्राइजेज से। पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया मेरी वीडियोस को लाइक करने के लिए। जो हमारा एंटी स्नोरिंग कैंपेन चल रहा है उसके लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं। आज मेरा आपके लिए एक नया अपडेट है कि काफ़ी समय से हम ये देखते आ रहे हैं कि सडन चक्कर आना और सडन बेहोश हो जाना, क्या ये हार्ट से संबंधित है? तो हम ये कह सकते हैं कि अब सडन चक्कर आना खराटों से भी संबंधित है, जिसको हम वर्टाइगो कहते हैं। वर्टाइगो एंड स्नोरिंग, दे आर लिंक्ड विद ईच अदर। तो अगर स्नोरिंग है और चक्कर आ रहे हैं तो दोनों में आपस में लिंक है। खराटे ठीक करेंगे तो चक्कर भी ठीक से हो सकते हैं। इसका वैज्ञानिक कारण जानने के लिए मेरी नेक्स्ट वीडियो का इंतज़ार करें। धन्यवाद। थैंक यू।